दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में कंसेप्ट्स बाय भूषण। और आज हम बात करेंगे हाउ टू हैंडल द वर्कर्स। इस चीज को आप दोनों तरीके से ले सकते हैं कि आपका रूटीन लाइफ किस तरह से आसान हो जाएगा, आपको डेली लाइफस्टाइल किस तरह से ईज हो जाएगा, प्लस आपका वर्कर्स के साथ का ट्यूनिंग किस तरह से हम बॉन्डिंग को अच्छा कर सकते हैं। क्योंकि वो अच्छा जब तक नहीं होगा तब तक आप आपके काम में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे। तो और जल्दी बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स के रिक्वेस्ट आ रहे हैं कि कुछ आप टेक्निकल चीजों पे वीडियोस बनाइए। तो एक्चुअली ये चैनल बनाने का मोटो टेक्निकल वीडियोस बनाना ये बिल्कुल भी नहीं था। और मैं अभी कंटेंट कुछ ढूंढ रहा हूं जिससे कि आपको हेल्प हो जाएगी कि जो कंटेंट आपको YouTube के किसी और चैनल्स पे अवेलेबल नहीं होंगे वही कंटेंट बट टेक्निकल, उसके ऊपर जल्दी मैं सीरीज चालू करूंगा। तो चलिए दोस्तों, आज के टॉपिक को शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो वर्कर्स हैंडल अच्छी तरह से आप तभी कर पाओगे जब तक आप आपके पूरे वर्कर्स के नाम आपको पता नहीं है। तो आप एक हैबिट बना लीजिए, वर्कर्स को आप उनके नाम से उनको पुकारिए, तब जाके एक अलग ट्यूनिंग, अलग बॉन्डिंग आपका वर्कर्स के साथ बनेगा। आप हर एक वर्कर्स के कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास ले लीजिए, क्योंकि बहुत सारी बार ऐसा आपको हो सकता है कि कॉन्ट्रैक्टर के सुपरवाइजर्स के या किसी वर्कर का नंबर आपके पास कनेक्ट नहीं हो रहा है आपसे। तो आपके पास हर एक वर्कर का नंबर आपके पास रखिए। और एक चीज है, जब आपके पास जो भी क्रू है काम के लिए 20-25 जो भी वर्कर आपके पास है उनको ड्यूटीज एलोकेट करके दीजिए परमानेंटली कि ये 4 वर्कर से ये क्यूरिंग करेंगे, 4 वर्कर से हाउसकीपिंग करेंगे, 4 वर्कर से शटरिंग का काम करेंगे, ये 6 वर्कर्स ओनली कंक्रीट का काम करेंगे। कॉन्ट्रैक्टर्स के जो सुपरवाइजर्स है उनको आप अलग से स्टोर से मटेरियल लाना है, स्टोर में कुछ मटेरियल पहुंचाना है, आपके कुछ मटेरियल्स के इंडेंट बनाने हैं, वर्कर्स का इंडक्शन कराना है, सेफ्टी आइटम्स वगैरह इशू करने हैं। ये सब चीजों की ड्यूटीज कॉन्ट्रैक्टर्स के जो सुपरवाइजर्स है उनको आप अलोकेट करो। प्लस कोई व्हीकल अरेंजमेंट्स वगैरह, ये सब ड्यूटीज आप कॉन्ट्रैक्टर्स के जो सुपरवाइजर्स है उन्हें एलोकेट करो। और एक चीज है दोस्तों, आप एक गेट टुगेदर करते जाइए आपके वर्कर्स के साथ। सिंपल आप ओनली टी और कुछ स्नैक्स वैसा कुछ आप करते जाइए। एवरी 15 डेज को आप आपके जो भी 20, 25, 30 वर्कर्स आपके अंडर काम करते हैं उनमें से बेस्ट वर्कर आप सेलेक्ट करते जाइए। और सिंपल उससे एक राउंड ऑफ अप्लॉज आप सिर्फ कीजिए, एक तालियां बजा के उन सबका एक कांग्रेट्स कीजिए। तो उस वर्कर को भी उसके काम का कुछ सराहा जा रहा है, उसकी एक फीलिंग आएगी। प्लस और एक चीज आपको बताना चाहूंगा कि वर्कर्स को भी एक हैबिट बनाइए आपकी, कोई भी वर्कर जब छुट्टी पे जाने वाला होगा तो वो आपसे परमिशन ले। और ये सभी चीजें जो ऊपर की चीजें मैं जितनी बताई है वो फॉलो करोगे तो ही वर्कर को लगेगा कि आपको भी बताना वो जरूरी है। और वर्कर्स के अंदर ही आप वो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज डाल दीजिए कि एक वर्कर छुट्टी पे जा रहा है तो उसका जो भी टास्क था वो किसी और को वो खुद ही असाइन कर ले, आपको ओनली इन्फॉर्म करे कि मेरा ये काम था। सपोज मेरा क्यूरिंग का टास्क था, कल से मेरा ये काम ए वर्कर गांव जा रहा है तो बी वर्कर को उसने खुद ने ही एलोकेट किया है। उससे आपका हेडेक, आपका ऊपर का प्रेशर कम रहेगा। प्लस फ्रीक्वेंटली नहीं बट वंस इन अ वाइल, मंथली वंस या ट्वाइस आप कभी तो उनके हटमेंट्स में जाके विजिट कीजिए, उनके क्या प्रॉब्लम से समझ लीजिए। कंसर्न डिपार्टमेंट को, एडमिन हो, HR हो, उन लोगों को आप उनके प्रॉब्लम्स कन्वे कीजिए। जो चीजें आपके हाथ में, जो आपके थोड़े से एफर्ट से
रिजॉल्व हो सकती है वो चीजें आप खुद कीजिए, तो वर्कर्स को एक उनके बारे में एक फीलिंग आएगा कि आप उनके बारे में कुछ सोचते हो। प्लस और एक चीज है, वर्कर्स की ड्यूटीज शफल कीजिए डिपेंडिंग अपॉन देयर क्वालिफिकेशन। जैसे कोई वर्कर अगर अच्छा सा सीखा हुआ है तो आपका कोई डॉक्यूमेंटेशन का वगैरह पार्ट आप कुछ हद तक उसे सिखा सकते हो, समझा सकते हो, ताकि आपके काम में भी हेल्प हो जाए, वर्कर को भी एक नया टास्क, नया रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलेगा, उसे भी कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो ये सब चीजें हैं, इस तरह से आप आपका भी काम में आसानी मिला पाओगे, प्लस वर्कर्स के साथ का आपका बॉन्डिंग ये हो जाएगा। अल्टीमेटली ये सब चीजें आपकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेनिफिशियल रहेगी। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू वेरी मच।